आज रायगढ़ के इस छोटे से होटल का अंडा चिकन मसाला इतना टेस्टी होगा सोचा नहीं था यार। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज मैं आया था रायगढ़ और रात के डिनर के लिए पहुंच गया था इस होटल के पास एंड पिक कर लिया था अपने लिए रोटी एंड अंडा चिकन मसाला, जिसमें था अपने पास ऑलमोस्ट 5 से 6 चिकन के पीसेस और उसके साथ ये एक अंडा। और ये चिकन के पीस को तो देखो यार कितना सॉफ्ट लग रहा है ना। तो सबसे पहले बाइट लेंगे रोटी के साथ, थोड़ा चिकन ग्रेवी में थोड़ा डिप करके। इसका टेस्ट तो गजब निकल गया यार, मजे आ गए आज तो। उसके बाद लेंगे इस अंडे के पीस को, डालेंगे उसके ऊपर थोड़ा सा ग्रेवी और उसके बाद करेंगे टेस्ट। सच में यार मुंह में जाते ही ये तो मेल्ट हो गया पूरा। तो आज के लिए बस इतना ही गाइस, मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में। बाय बाय।